नमस्कार ओडिशा एबे जहाँ किसी बड़ अपडेट आसूची पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ कि बंगोपसागर में आसंता 3 ରୁ 4 दिन मध्य एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा एक घूर्णिबलय सृष्टि हे जहाँकि धीरे धीरे अधिक इंटेंसिफाई होगी एक लो प्रेशर एरिया बा एक लघुचाप क्षेत्र में परिणत हो। किंतु चिंतार विषय या कि जेहेतु बर्तमान मे मास चली आउ ए मे मासर ही प्री मनसून साइक्लोन बा खरा दिनिया बात्या गुड़िक सृष्टि हुए। निकट भविष्य में 2-3टी बात्या सृष्टि होइकि आम ओडिशा रे ताहा लैंडफॉल करिछि। गतिपथ आम ओडिशा को रही ओडिशा रे महातांडव मध्य रचिछि। आउ एई वर्ष 2024 मसीह पुणी ए मे मासरे आसंता 25 ରୁ 26 तारिख मध्य विभिन्न वेदर फोरकास्ट मॉडल मान आकलन अनुसार लघुचापटी घनीभूत होइकि अवपात गभीर अवपात रूप नेला परे ताहा एक सामुद्रिक झड़र रूप नेबार यथेष्ट अधिक मात्रा रे संभावना रही। सामुद्रिक झड़ रूप नेले ताहा आहुरी अधिक घनीभूत हम कारण जदि यह दक्षिण अंडमान सागर सृष्टि होउछि ताहले ताकू उपकूल पहुँचापी पाखापाखि 5 ରୁ 7 दिन लगिपे। जितेबाला 5 ରୁ 7 दिन लगिबो सेतेबाला कौन हम ना धीरे धीरे ताहा समुद्र मध्य आहुरी बड़ गोटेब बा आहुरी भयंकर रूप नब। आउ जितेबाला लैंडफॉल करिबो स्थल भाग अतिक्रम करिबो लैंडफॉल कला बेलू ताहा बात्यारू भीषण बात्या परे परे अति भीषण बात्या आउ तापरे अत्यंत भीषण बात्या बा एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म जहाँ को कहुए से रूप में गति कर संभावना रही। कारण पुरी जितेबाला फनी माड़ है मे मासरे मे 3 तारिख में सेतेबेले एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बा जो अत्यंत भीषण बात्या रूप में ताहा लैंडफॉल कला बहु क्षयक्षति कला बहु तांडव रचिला। एमतीक बड़ बड़ बिल्डिंग सहित टेलीफोन टावर मध्य गड़ेला बहु मात्रा रे धन जीवन हानि है। आ सबुठ बड़ कथा कि जितेबाला लैंडफॉल कला फनी सेतेबाला पवन बेग पाखापाखि 200 किलोमीटर बेगर ऊर्ध्वर रही ता सहित समुद्र बड़ जुआर माड़ी आसी तो परे परे पुणी अम्फान से परिस्थिति है आउ यस बात्या मध्य सेमिति तांडव मध्य रचिला। तो यही जो मे मासरे पुणी जो बात्या सृष्टि होगापी जाऊँगी जार नामकरण करा जायछि साइक्लोन रेमाल बा बात्या रेमाल। ए रेमाल रो गतिपथ कौन रहिबो केते भयंकर रूप नब आम ओडिशा को ताहा हिट करिबो कि नाही ए सब तो जानिबा। किंतु जानिकी रखंतु कि वर्तमान अपडेट आसूची जो बात्या रिलेटेड अपडेट जो बाहरी के वर्तमान आसूची विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल जमीती कि आपणकर जीएफएस मॉडल बा ग्लोबल फोरकास्ट सिस्टम हो किंबा OND.com रो अमेरिकीय मॉडल हो किंबा यूरोप मॉडल ECMWF हो विभिन्न वेदर फोरकास्ट मॉडल मैंने आकलन करुछंती कि आसंता 20 ରୁ 25 तारिख मध्य एक घूर्णिबलय सृष्टि हे जहाँकि घनीभूत होकर लघुचापर रूप नब परे परे ताहा अवपात आ गभीर अवपात को मध्य जीव। एतिकी वर्तमान प्रेडिक्शन कर सारी जेहेतु आमे टिके अधिक दिन आगुरी अच्छी तो वर्तमान प्रेडिक्शन कराई पारुना कि केबे सुधा बात्या सृष्टि हे। किंतु बात्या सृष्टि होबार संभावना यथेष्ट अधिक मात्रा अच्छी। कारण कौन ना बात्या अनुकूल परिवेश मध्य बंगोपसागर में अच्छी जमीती कि विंड शियर बा वायु चलन जमी रहा कथा सेमती रही सहित सी सरफेस वाटर टेम्परेचर समुद्र सतह जो समुद्र जल तापमात्रा 30 डिग्री पाखापाखि रही जहाँकि 28 डिग्री उपरକୁ रहिले बात्या अनुकूल परिवेश 30 डिग्री पाखापाखि रही सहित विभिन्न फैक्टर एमती रही जहाँकि लघुचाप अवपात को बात्यारे कन्वर्ट करने साटिस्फैक्शन फैक्टर बोली कहुब। से चिंता अच्छी कि जदि बात्याटी सृष्टि हुए ताहले खरादिनिया बात्यार नियम अनुसार ताहा एक भयंकर बात्या रूप मध्य नबापी जाऊँगी। किंतु आपण मैंने भयभीत हूँ ना आतंकित हूँ ना वर्तमान सुधा ताहा केबे सृष्टि हे 25 सृष्टि हे कि 26 सृष्टि हे तार गतिपथ कौन रहिबो दिग कुआड़ी रहिबो आम ओडिशा आड़ को रहिबो कि नहीं जदि ओडिशा आड़ को रुहे ताहले को जगार जाके लैंडफॉल करिबो सेमिति तार कोनोसी अपडेट आसीनी। धीरे धीरे आगो को प्रति 4-5 घंटे थरे आसीबो सैटेलाइट इमेजेस सेटु सब तक क्लियरिटी आसीबो आ प्रति 6-7 घंटे मु वीडियो अपलोड कर देबी आपण मानक पाखरे पहुंची जिवो। आपण माने कन्फर्म हे परिबे कि बात्या जदि सृष्टि हुए साइक्लोन रेमाल जदि सृष्टि हुए ताहले ताहा आम ओडिशा आड़ को रहिबो कि नहीं गतिपथ ओडिशा आड़ को जदि रुहे ताहले को जिल्ला रे लैंडफॉल करिबार संभावना रहिबो। ए सब जानापी निश्चित चैनल सहित जड़ित होकर रुहतु। आपण एरिया मानक आपण जिला मानक जदि बात्या सृष्टि हुए तार प्रभाव कौन रहा तार सब फास्ट और सठिक अपडेट यथेष्ट समय पूर्व आपण मान पाखे जाकि पहुँची वीडियो भल लगे जेहेतु नुआ चैनल वीडियो पड़ुची कम से कम 10 जन पाखक व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक माध्यम शेयर करने सहित छोटिया लाइक वीडियो को दबाई भूलें। जय जगन्नाथ वंदे मातरम।